आज कुछ हम लोग यूनिक ट्राई करते हैं। निकलते हैं लोग अपना सबसे प्यारा गाड़ी लेके। और आज पता है कितने मीटर तक चलना है? 1400 मीटर। कहीं पे भी कुछ भी नहीं छोड़ना है, एक एक पॉइंट को लेना है और उससे पता है क्या खरीदना है। एक बहुत ही अच्छा रास्ता खरीदना है, पहाड़ों वाली। ओह शिट, ये क्या बैक हो रहा है? बच गया। फिर फुल रफ्तार में भागना है। आज तो जीत पक्का है। बच गया। न्यू हाई स्कूल। 1400 मीटर तो पुआ के ही हार मानना है इस बार। बस यहीं पे। ओ शिट, वाह यार, काफ़ी ज़्यादा ढलान था ना। और यहाँ पे देखो, एक ही बार में चल गया। एक ही बार में वाह। बहुत ही ज़्यादा लंबा आने वाला है हम लोगों के पास, जिस पे चढ़ना है। अच्छा, तुम लोग सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हो चैनल को? यार सब्सक्राइब भी करो, गेम देखने के साथ साथ फटाफट सब्सक्राइब करो, समझे? और ये अब हम लोग 1400 मीटर अपना फाइनल करने वाले हैं। ओह शिट यार।